प्रकृतिर तीन गुण जन्मजात होइतिले भी परिवेश और खाद्य जन्मजात गुण को मध्य प्रभावित करिथाय। प्रकृतिर एही तीन गुण मध्यरु आपण केउ गुण द्वारा प्रभावित व आपणक शरीर केउ वर्गर गुण जोगु उत्पन्न हेउथुबा समस्यार समाधान किपरि संभवपर चलंतु एबे जानिबा तीन गुणर लक्षण विषय रे। सात्विक गुणर अधिकारी व्यक्ति दयालु सुखी और बुद्धिमान सबु समय निरपेक्ष विचारशील रहिबा सह आस्तिक और सकारात्मक चिंताधारा युक्त होइथांती। एबे आमे राजस गुण विषय रे जानिबा। एही वर्गर व्यक्ति निज लक्ष्य और स्वार्थ हासिल पई किछि भी करि पारंती। सेमानक मध्यरे थाए उच्चाभिलाष सबु समय नुआ संधान करने से भल पाती। भावुक प्रेमी स्वभाव हेबा सहित स्थिति अनुसार आवेगिक आक्रामक और अधीर भी होई पड़ती। बस एबे अंतिम गुण तामसिक गुण को भी जानिबा। एही वर्गर व्यक्ति सांघातिक होइथांती। सेमानक आचरण व उच्चारण भिन्न भिन्न होइथाय। कथा देई भूली जाती, अन्य को कंदाई खुशी हुअंती, सबुबेले भूल रास्ता चयन करती।